Hello guys, welcome back to my channel. Now I'm so happy because I got a new Lamborghini car. तो चलिए शुरू करते हैं। Let's go get ready. 5 minutes guys, मैं ready होने जा रहा हूँ। अभी guys मैं ready हो गया हूँ। अभी मैं Lamborghini लेने जा रहा हूँ। ये देखो मेरा पैंट एप्पल का है। बाप को भेज, तेरे बस की बात नहीं। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। अभी मेरा लैम्बोर्गिनी को देख रहे हैं 1, 2, 3। ये देखो मेरा लैम्बोर्गिनी। अबे ये कैसा बकवास लैम्बोर्गिनी है, इसके पास पेट्रोल भी नहीं है, कैसा करेगा? मैं सो गरीब है, मैं लैम्बोर्गिनी में पाई नहीं सकती। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रहे हलकट हंस। मैं लैम्बोर्गिनी में खरीद नहीं सकता हूँ। अभी मैं लैम्बोर्गिनी का साथ खेलूंगा। रुको ठीक है। ओए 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 ओए, कहाँ जा रही? नहीं है। कहाँ कहाँ ले जा रही तू? घर में घर, मैं स्पीड चल के जाऊंगा। ड्राइविंग लाइसेंस है मेरे पास। ड्राइविंग लाइसेंस तो नहीं है। ऐसा ही मजाक कर रहा है। क्या करते हैं इसके बच्चे? हम लोग लैम्बोर्गिनी है। ओ भाई, मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार। ये रहा लैम्बोर्गिनी। ये रहा लैम्बोर्गिनी। मैं चला लूं। क्या चला? अबे ये कुत्ते क्या कर रहा है? मैं इसको क्या दूंगा? ड्राइविंग लाइसेंस। क्या? बकवास कर। अब हो जा। ये ले बकवास गाड़ी। सो गाइस मैं वीडियो को इधर ही एंड करते हूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग, लाइक एंड सब्सक्राइब, बाय।